हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. माय सेल्फ सचिन सूर्यवंशी. टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस ऑन टॉपिक ऑफ टाइप्स और क्लासेस ऑफ ऑडिट. बिफोर गोइंग टू स्टार्ट टुडे सेशन, वी जस्ट सी व्हाट वी हैव कवर्ड इन द फर्स्ट टॉपिक एंड इन द फर्स्ट वीडियो. वी हैव सीन इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशन ऑफ ऑडिटिंग. Then we have seen objectives of auditing, and today we are going to discuss on the topic of types or classes of audit. So first of all, we see in short what is audit. Audit or auditing refers to an examination or checking of accounting and financial records to ascertain and give opinion on true and fair review of financial records. This is a basic definition we have already seen. That means to show true and fair view of financial statement, balance sheet and profit and loss account. When we are thinking about types or classes of audit, that time we need to see first classes or types of auditing. When we think about types, there are different types of audit as per their functions, as per their object, as per their structure. So basically, when we think about types of audit, then we see five basic types of audit. In that, first, audit based on organization structure. When we think about types based on organization structure, in that again we see statutory audit, non-statutory audit, government audit and private audit. Then the second is audit based on scope, in that complete audit, partial audit and detailed audit. And third type of audit is audits based on time, in that continuous audit, final audit, interim audit and balance sheet audits. That means this audit based on timing. Then next type is audit based on object or objective, in that audit is based on financial object, cost, financial audit, cost audit, internal audit, management audit and social audit. These all types based on object. And finally, last is some other types of audit we are seeing, in that environment audit, tax audit, cash audit, operational audit, property audit and etc. There are different types of audit cover under the others type. So first of all, we will see the first type of audit. It is based on organizational structure. When we think about types based on organizational structure, that time the main two types which is most important in that is, first is statutory audit and second is non-statutory audit. So first hum yahan dekhte hai what is mean by statutory audit or statutory audit kya hota hai. Statutory audit refers to the audit of accounts of business enterprises carried out compulsory, the word compulsory is most important, because the audit carried out compulsory under the provisions of statute of law. Aap ek word hai, statute of law. That means statute of law means jo audit company ko compulsory hai, kiske karan? Law ke karan. Statutory audit means the audit which is compulsory by law. Statute means law. So that reason, statutory audit is compulsory for all those companies who register or established under the company's law. Any audit carried out as per the requirement of law is called as statutory audit. That means jo bhi kaun sa audit hai wo kya hota hai, लॉ के हिसाब से कैरिड किया जाता है, लॉ को फॉलो करता है, उसे हम क्या कहते हैं, स्टैट्यूटरी ऑडिट. ऑल द कंपनीज हैव टू गेट देयर अकाउंट्स ऑडिटेड
as per the provision of Companies Act 1956. That means all the provisions for statutory audit is governed by government and law as per the Companies Act 1956. That means we can take an examples. Sorry, we can take an example. बहुत सारे ऐसे examples है जो कि हम statutory audit को देख सकते हैं. Statutory audit में क्या होता है actually, जो provisions है, that means all the provisions are regulated or created by law and all the companies who are governed as per the law, they are required to do statutory audit. उनको क्या करना पड़ता है कि स्टैटूटरी ऑडिट फॉलो करना पड़ता है. सो कौन सी कंपनीज है ऐसे जिनको स्टैटूटरी ऑडिट कंपलसरी होता है? फॉर एग्जांपल इंडियन कंपनीज एक्ट जो 1956 और नया 2013 है उसके अंडर जो भी कुछ कंपनी रजिस्टर्ड है उन सबको स्टैटूटरी ऑडिट करना पड़ता है. देन बैंकिंग कंपनीज, स्टैटूटरी ऑडिट इज कंपलसरी फॉर ऑल द बैंकिंग कंपनीज एज पर द बैंकिंग प्रोविजन्स और रेगुलेशंस एक्ट 1949. देन इंश्योरेंस कंपनी के सारे जो कोई कंपनीज है इंश्योरेंस कंपनीज उनको इंश्योरेंस कंपनीज एक्ट 1938 के अंडर जो कुछ रेगुलेशंस है वो फॉलो करके उनका ऑडिट करना पड़ता है. देन कोऑपरेटिव सोसाइटी का एग्जांपल लेते हैं हम, महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1960 उसके अंडर भी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है उनको भी स्टैट्यूटरी ऑडिट करना पड़ता है. दैट मीन्स ऑल दी कंपनीज को रजिस्टर अंडर द लॉ, वो कौन सा भी लॉ होगा उसके अंडर जो कंपनी इस्टेब्लिश होते हैं उनके लिए क्या होता है, स्टैटूटरी ऑडिट कंपलसरी होता है. जैसे कि चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, इनकम टैक्स के और ऑडिट होते हैं 1961 के जो लॉ है इनकम टैक्स एक्ट उसके अंडर हम ऑडिट करते हैं टैक्स ऑडिट. फाइनली स्टैटूटरी ऑडिट मीन्स द ऑडिट विच फॉलोज ऑल द प्रोविजंस ऑफ लॉ. सो यहाँ पे जो फर्स्ट है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का टाइप में स्टैटूटरी ऑडिट वो हमने देखा है. अभी हम नेक्स्ट देखते हैं नॉन स्टैटूटरी ऑडिट. सो नॉन स्टैटूटरी ऑडिट इज वॉलंटरी ऑडिट, दे आर नॉट कंपलसरी अंडर एनी लॉ. दैट मीन्स नॉन स्टैटूटरी, दिस इज एग्जैक्टली अपोजिट टू स्टैटूटरी ऑडिट बिकॉज अंडर द स्टैटूटरी ऑडिट द ऑडिट इज compulsory to all the companies which is registered under any law. So यहाँ पे ऐसा कौन सा भी compulsory audit नहीं है, किसी भी company को यहाँ पे compulsory करने की ज़रूरत नहीं है. That means this audit is not compulsory for all the organizations. We can take an example of statutory audit. Financial audit of the sole traders and partnership firm. That means there is no obligation for compulsory audit to sole trader or partnership firm. जो sole traders होते हैं partnership firm होते हैं उनको ऐसा obligation नहीं, उनको ऐसा कुछ restrictions नहीं कि उनको compulsory audit करना ही चाहिए. वो उनकी खुद की दिल से कर सकते हैं, उनको लगता है कि हम audit कर सके तो कर सकते हैं. That means these audit are not compulsory. That is organization may get such audit voluntarily. नॉन स्टैटूटरी ऑडिट इज अ वॉलंटरी ऑडिट. सो वाई दिस ऑडिट इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल दी ऑर्गेनाइजेशंस? बिकॉज ऑर्गेनाइजेशंस नीड टू सोल ट्रेडर्स और पार्टनरशिप फंड नीड्स टू फाइंड आउट देयर प्रॉफिट एंड लॉस एंड देयर अदर एक्टिविटीज एज लाइक एरर्स समटाइम्स एनी एम्प्लॉयज डूइंग फ्रॉड. सो दैट रीजन this audit is important. Then voluntary audit also covers non-financial audit also. That means non-statutory audit not covered only financial audit, this also cover non-financial audit also. That means internal audit, management audit, social audit, operational audit, etc. Then the third type of audit under the organization structure is government audit. So when we think about government audit, the word government is most important because
यहाँ पे जो गवर्नमेंट वर्ड है वो ही बताता है कि गवर्नमेंट ऑडिट क्या होता है। दैट मीन्स गवर्नमेंट ऑडिट इज़ अ कंट्रोल मेजर फॉर पब्लिक अकाउंटिंग ऑफ गवर्नमेंट फंड्स। जब हम गवर्नमेंट्स की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आता है कि गवर्नमेंट मीन्स सरकार, जो गवर्नमेंट के कंपनीज़ है, जैसे प्राइवेट कंपनीज़ होती है, जैसे अदर कंपनीज़ होती है, वैसे गवर्नमेंट की भी कंपनीज़ होती है, पब्लिक कंपनीज़ होती है, उनके लिए जो कि गवर्नमेंट क्या करता है, फ़ंड रेज करता है, और वो फ़ंड क्या कैसे यूटिलाइज हो रहा है, उसका हिसाब कैसे चल रहा है। एक्चुअली द प्रॉपर चेकिंग द प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट ऑडिट। सो गवर्नमेंट ऑल्सो डू द ऑडिट ऑफ देयर एंटिटीज़। इट कवर्स द ऑडिट ऑफ ऑल एक्सपेंडिचर एंड रिसिप्ट डन बाय द एग्जीक्यूटिव एंड ऑडिट ऑफ कमर्शियल अकाउंट्स मेंटेन्ड बाय पब्लिक एंटरप्राइजेस। भी पब्लिक एंटरप्राइजेस क्या है, कौन से पब्लिक एंटरप्राइजेस है? फॉर एग्जाम्पल, वी कैन टेक एन एग्जाम्पल ऑफ इंडियन रेलवे, इंडियन पोस्ट एंड अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हु रन देयर ऑर्गेनाइजेशन, ONGC। जो गवर्नमेंट के क्या है, एंटरप्राइजेस है, जो गवर्नमेंट क्या करती है, रन करती है, सो इनको भी उनका क्या चाहिए, हिसाब रखना ज़रूरी है। गवर्नमेंट उनके लिए फ़ंड रेज करती है तो वो फ़ंड कहाँ जा रहा है, कैसे उसका यूटिलाइजेशन हो रहा है, किस तरह से उसके ऊपर खर्चे किए जा रहे हैं, वो भी गवर्नमेंट्स को देखना ज़रूरी है। इसके लिए क्या करती है, गवर्नमेंट उनका ऑडिट करती है। उस ऑडिट को हम क्या कहते हैं, गवर्नमेंट ऑडिट। दैट मीन्स द गवर्नमेंट ऑडिट इज़ अ कंट्रोल मेजर फॉर पब्लिक अकाउंटिंग ऑफ द गवर्नमेंट फंड। सो इन इंडिया द अकाउंट्स एंड ऑडिट डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हेडेड बाय द ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया कैरीज द ऑडिट वर्क। जब हम गवर्नमेंट ऑडिट की बात करते हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट ऑडिट कौन कर सकता है, बिकॉज वी नो ऑल द प्राइवेट कंपनी अपॉइंट्स ऑडिटर एज पर कंपनीज लॉ। सो गवर्नमेंट ऑल्सो रिक्वायर्ड टू अपॉइंट ऑडिटर, सो दैट्स रीजन गवर्नमेंट हैव इस्टेब्लिश द सेपरेट डिपार्टमेंट फॉर दैट, एंड दिस डिपार्टमेंट इज द अकाउंट्स एंड ऑडिट डिपार्टमेंट अंडर द हेड ऑफ ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया। दैट मीन्स कैग, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया। उनका काम होता है कि गवर्नमेंट्स के जो भी सारे फंड यूटिलाइज होते हैं उनके क्या करने का, ऑडिटिंग करने का। फॉर एग्जाम्पल, वी कैन टेक एन एग्जाम्पल ऑफ कॉमनवेल्थ जो गेम्स में जो कुछ फ्रॉड हुआ था, वो भी ऑडिट के रिपोर्ट पे, जो कैक का रिपोर्ट है उसी के अंडर आया था। कैक का रिपोर्ट मीन्स गवर्नमेंट ऑडिट रिपोर्ट। और बहुत सारे फ्रॉड्स है गवर्नमेंट में होते हैं, बहुत सारे कुछ एरर्स होते हैं उनके पॉलिसीज़ में, वो सब फाइंड आउट करने का काम कौन करता है, क्या करता है, और वो सब किसके अंडर होता है, गवर्नमेंट ऑडिट के अंडर होता है। देन नेक्स्ट, प्राइवेट ऑडिट। प्राइवेट ऑडिट मीन्स प्राइवेट ऑडिट आर कैरिड आउट एट द बिहेस्ट ऑफ द इंटरेस्टेड पार्टीज एंड नॉट टू फुलफिल स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स। अभी प्राइवेट ऑडिट भी यही कहता है कि इंटरेस्टेड पार्टीज़ के लिए है, स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट फुलफिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दैट मीन्स दिस इज़ नॉट कंपल्सरी। सो प्राइवेट ऑडिट में क्या आता है, कौन से ऑडिट्स होते हैं प्राइवेट ऑडिट में? सोल प्रोप्राइटरी ऑडिट, पार्टनरशिप फर्म्स के ऑडिट होते हैं, कुछ ऐसे छोटे छोटे बिजनेसेस होते हैं उनको ऑडिट्स होते हैं, जैसे रेंट कलेक्टर्स है, इस्टेट मैनेजर्स है, तो उनके लिए भी ऑडिटिंग कर सकते हैं। दैट मीन्स इट इज़ अ वॉलंटरी ऑडिट ऑल्सो। प्राइवेट ऑडिट इज़ नॉट कंपल्सरी बाय लॉ, सो उनके खुद के लिए, खुद के यूज के लिए, फॉर देयर सेल्फ बेनिफिट, फॉर देयर पर्सनल बेनिफिट, ऑर्गेनाइजेशंस और एंटिटीज डू दिस ऑडिट फॉर चेकिंग देयर प्रॉफिट, टू रेक्टिफाइंग एरर्स, टू कंट्रोलिंग इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, टू वॉचिंग द एम्प्लॉयज। दैट मीन्स टू वॉच फॉर वॉच डॉग, ऑडिट इज एन वॉच डॉग फॉर एम्प्लॉयज, फॉर दैट रीजन दे आर ऑल्सो डूइंग। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन सच एज स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, क्लब एट्सेट्रा आर डूइंग प्राइवेट ऑडिट ऑल्सो। सो वी हैव सीन इन दिस वीडियो टाइप्स और क्लासेस ऑफ ऑडिट। सो वेन वी आर गोइंग टू
conclude, there are different types of audit. First of all, audit as per the organization structure, then audit as per the scope, audit based on time, then audit based on object, and last is others type. In this video we have covered only one type, that is based on organization structure, and then we will see the next types in next video. So I conclude this video today on with the types of organizational structure of audit. Under the organization structure of audit, we have seen statutory audit, that means the compulsory audit which is compulsory by law. Then non statutory audit, that means voluntary audit which is not compulsory by any law. Then government audit. Government audit means the audit which is the audit of government entity or public enterprises. Then last is private audit. This audit is private audit that covers all the sole traders, partnership firms and other small organizations. This is also not covers, this audit is also not compulsory by law. So thank you for watching this video.